हाय फ्रेंड, आज मैं फिर से एबीसी जो साउंड टू फनी फनी साउंड टू थी उसका मैं आज पेटीएम प्रूफ आपको दूंगा। देख सकते हैं ये आइकॉन थी, आप देख सकते हैं। यही ऐप मैंने कुछ दिन पहले डाला हुआ था और इसका जो पेमेंट था, जो मैंने 10 किया था, इस बार 20 था तो 10 कर दिया था अपडेट होने के बाद। तो फ्रेंड आप इसे यूज कीजिए, ये अभी पैसा दे रही है। तो फ्रेंड चलिए आज इसका मैं पेमेंट प्रूफ आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने 3 डॉट पर क्लिक कर दिया है इसे, और यहाँ से मैंने पेटीएम हिस्ट्री में जाते हैं तो देख सकते हैं यहाँ फ्रेंड मेरा 10 था 19 सितंबर को, और मेरा कल जो आया था, कल मैं वीडियो नहीं बना सका इसलिए मैं आज डाल रहा हूँ फ्रेंड वीडियो। कल जो मेरा 20 तारीख को आया पैसा फ्रेंड, देखिए मैं आपको पेटीएम में भी दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं एबीसी टाउन, देख सकते हैं एबीसी साउंड एप्लीकेशन 9 रुपये मुझे दिए, 1 रुपये ये चार्ज काट लेती फ्रेंड। देख सकते हैं मुझे 20 सितंबर 6:40 पर मिला। तो फ्रेंड अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल पे देखना, तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं रोज़ आन से रिलेटेड वीडियो डालता रहता हूँ और पेटीएम प्रूफ भी। तो फ्रेंड थैंक यू।